मेरा नाम बटुक महाराज सरकार और मैं विष्णु भगवान का मंदिर है, ये दुर्गा जी के मंदिर के अंदर है। वहाँ पे रोज़ कीर्तन होता है, जिसे विष्णु भगवान का भी कीर्तन ओम नमो नारायण का होता है और मंगलवार शनिवार को अलग कीर्तन शनिवार का। ये बृहस्पति भगवान का दिन है, बृहस्पतिवार और शनिवार मंगलवार को हनुमान जी का कीर्तन भजन तो होता ही है। हम लोग सोचे कि कम से कम बृहस्पति भगवान का दिन है और जिसका दिन है, जिसका मंदिर है, उनका ना हो कीर्तन भजन अच्छा नहीं लगेगा। हम लोग सोचे कि 1 घंटा प्रभु के चरणों में भी बृहस्पतिवार भगवान के दिन 1 घंटा किया जाए। बहुत बृहस्पति भगवान की जय, बृहस्पतिवार की जय, हनुमान जी महाराज की जय, कुष्मांडा धाम की जय। नमः पार्वती हर हर महादेव। श्री नारायण नारायण मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। जो भी कीर्तन दिखाया वो गुरुवार को दिन होता है, विष्णु भगवान के मंदिर है उस वहाँ पे, और शनिवार मंगलवार वो सुंदरकांड और श्रीमद् भागवत सब करते हैं लोग। जय श्री राम बोला जाता है। तो आपको कुछ भी कराना हो विष्णु भगवान मंदिर में कीर्तन वीर्तन तो मुझे बताइएगा, आपको वहाँ मिलवा के आपका चालू करवा दिया जाएगा। तो मेरा वीडियो शेयर और कमेंट लाइक करिए। हर हर महादेव।